हे गाइस, मेरा नाम है नवीन। आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 6 5G के बारे में। गाइस आज को हमारा टॉपिक है हाउ टू यूज एंड सेट फिंगरप्रिंट लॉक। तो गाइस कैसे अपने उसमें देखिए फिंगरप्रिंट लॉक को यूज एंड सेट कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सिंपली क्या करिएगा, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आप नीचे आएगा देखिए फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड वाला ऑप्शन पे। यहाँ पे आपको देखिए बायोमेट्रिक्स में फर्स्ट ऑप्शन दिया जाता है फिंगरप्रिंट वाला। तो आप जैसे इस पर टाइप करेंगे तो आपको पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा जो आपने होम स्क्रीन में सेट किया हुआ है। एंड मैंने देखिए ऑलरेडी 2 फिंगरप्रिंट को ऐड करके रखा है। आप जैसे एड फिंगरप्रिंट पे टाइप करेंगे तो आप अपने फोन में फिंगरप्रिंट लॉक को यूज एंड सेट कर पाएंगे। एंड यूज फिंगरप्रिंट फॉर की बात करेंगे, यहाँ पर फिंगरप्रिंट लॉक के साथ देखिए स्क्रीन अनलॉक कर सकते हैं, लॉक सेटअप कर सकते हैं। तो इस टाइप से देखिए आप अपने डिवाइस में यह सेटिंग्स को यूज एंड वर्क करा पाते। तो फ्रेंड्स ये था आज को हमारा टॉपिक। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद होगी। आज के बस इतना ही। थैंक यू।